पागल थे जो मोहल्ले भर में झंडोरा पिटाई कि मेरे पतिदेव मुझे सिनेमा दिखाने ले जा रहे हैं। असल में मालिक ने रोक लिया तो। मालिक के गले में बांधना था ना मंगलसूत्र, मेरे गले में क्यों बांध दिया? पप्पू की माँ बोली क्या हुआ काजल, कहीं नहीं सिनेमा देखने? और गौरी की चाची बोली टैक्सी नहीं मिली होगी अब तक। नहीं काजल, नहीं नहीं नहीं, मुझे अभी के अभी एक एयर कंडीशन सिनेमा हॉल खरीद के दो। सिनेमा हॉल खरीद के दूं? उसके बाद में सिनेमा दिखाने के लिए कहो तो फिर क्या? नहीं काजल नहीं, मार रख जाएगी काजल। दौलत के बिना जिंदगी में कोई जिंदगी है?